नमस्ते दोस्तों। तो आज है 7 डेज सूप सीरीज का डे 5 और आज हम बनाने वाले हैं एक हेल्दी इम्यूनिटी बूस्टिंग कोरिएंडर सूप जो विंटर के लिए परफेक्ट है। तो चलिए देखते हैं इसे बनाते कैसे हैं। इसके लिए हम सबसे पहले 4 से 5 लहसुन की कलियों को अच्छे से काटकर इन्हें फाइनली चॉप कर लेंगे और अब लेंगे 1 इंच अदरक का टुकड़ा और इसे हम ग्रेट कर लेंगे। अब फ्रेश कोरिएंडर को अच्छे से वॉश करके पहले हम इसकी डंठल को अलग कर लेंगे और अब इनके पत्तों को हमें फाइनली चॉप कर लेना है। धनिया की पत्तों को यहाँ हमें बहुत ही बारीक काटना है। अब जो इसके डंठल लिए थे उनसे बचे हुए पत्तों को अलग करके इन्हें भी हमें बारीक कट कर लेना है। तो लीजिए, ये देखिए हमारे इंग्रेडिएंट्स। चलिए अब इसकी कुकिंग प्रोसेस देख लेते हैं। सबसे पहले एक पैन को गर्म करके हम इसमें डालेंगे ऑयल या बटर। फिर इसमें जाएगी चॉप्ड की हुई गार्लिक, जिंजर और ग्रीन चिली और साथ में जाएगी फाइनली चॉप कोरिएंडर स्टेम्स। अब इन्हें हल्का सॉटे करें जब तक अच्छी एरोमा ना आ जाए। अब डालेंगे 1 कप पानी और उबाल आने छोड़ देंगे। तब तक हम कॉर्न की स्लरी तैयार कर लेंगे और इसे प्रोटीन रिच बनाने के लिए पनीर के छोटे क्यूब्स भी हम कट कर लेंगे। पनीर डालना यहाँ बिल्कुल ऑप्शनल है। और जब सूप में उबाल आ जाए तब हम इसमें डालेंगे 1 टेबलस्पून वाइट पेपर और साथ में जाएगी थोड़ी सी सोया सॉस, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, कॉर्न स्लरी, पनीर क्यूब्स और थोड़ी सी चीनी। अब हम इसमें डालेंगे वेजिटेबल स्टॉक के क्यूब्स जिसे मैंने फ्रीज करके स्टोर कर लिया था। यहाँ करीब मैं 5 से 6 वेजिटेबल स्टॉक के क्यूब्स का यूज़ कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो इसकी जगह पर वेजिटेबल स्टॉक का यूज़ कर सकते हैं। वेजिटेबल स्टॉक कैसे बनता है ये मैंने आपको कल के वीडियो में ही दिखा दिया था। आप चाहें तो पिछली वीडियो में जाकर देख सकते हैं कि वेजिटेबल स्टॉक हम कैसे बनाते हैं। अब इसे हमें उबाल आने तक छोड़ देना है और जैसे ही इसमें उबाल आ जाए फिर हम इसमें डालेंगे ढेर सारी कटी हुई धनिया की पत्तियों को और करीब 2 मिनट तक हमें इन्हें पकने के लिए छोड़ देना है। अब बस तैयार है हमारी गर्मा गर्म कोरिएंडर सूप। बस अब इसे सर्व करें और स्क्यूज़ करें थोड़े से लेमन या फिर आप लेमन के स्लाइसेस भी डाल सकते हैं। ये कोरिएंडर सूप इम्यूनिटी बूस्टिंग के साथ साथ प्रोटीन रिच भी है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक टेस्टी खाना बनाते रहिए।